हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। पैगाम शिफा टिप्स में तमाम अहबाब को वेलकम करते हैं। फ्रेंड्स, आज जो रेमेडी लेकर हम आपके साथ शेयर करने लगे हैं वो फ्रेंड्स बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है और तमाम रेमेडियों से मुख्तलिफ रेमेडी है। फ्रेंड्स, इस रेमेडी में हम आपको जो चीज़ बताएंगे, जो ड्रिंक बनाना बताएंगे, वो फ्रेंड्स अगर आप रात को बहुत ज़्यादा खराटे लेते हैं, बहुत ज़्यादा आप दूसरे से किसी अपने बहन से किसी भाई से बहुत तंग हैं कि वो खराटे क्यों लेता है, तो आप उसे ये तजवीज़ दे सकते हैं कि वो ये ड्रिंक इस्तेमाल करे। तो इस ड्रिंक के इस्तेमाल से ही फ्रेंड्स आप देखेंगे कि जो आपका दोस्त है, जो आपका भाई है, वो खराटे लेना बंद कर देगा। आहिस्ता आहिस्ता कम होंगे और उसके बाद खराटे लेना वो बंद कर देगा। बहुत ही फ्रेंड्स ज़बरदस्त ये रेमेडी है। इस रेमेडी को आप ज़रूर एक दफ़ा इस्तेमाल करके देखें, आपको बहुत ही ज़बरदस्त और इफ़ेक्टिव रेमेडी है। इससे आपको बहुत फ़र्क महसूस होगा और आप के जो फ्रेंड्स खराटे लेते हैं, जो आपका भाई खराटे लेता है, उससे आपको निजात हासिल हो जाएगी और आप आसानी से सो सकेंगे। तो फ्रेंड्स, चलते हैं अपनी रेमेडी की जानिब। फ्रेंड्स, आपसे दरख्वास्त करते चलें कि काइंडली अगर आपने हमारा चैनल पैगाम शिफा टिप्स अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर के सब्सक्राइब को बटन पर क्लिक करें एंड बेल के आइकन को दबाएं लेटेस्ट न्यू वीडियोस की अपडेट के लिए। फ्रेंड्स, चलते हैं अपनी रेमेडी की तरफ। सबसे पहले फ्रेंड्स आपने क्या करना है कि अगर आपका जो भाई है वो बहुत ज़्यादा खराटे लेता है, तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि आप उसे बुलाएं, उसे बिठाएं और उसे क्या क्या आपको कौन कौन सी चीज़ें चाहिए होंगी। सबसे पहले फ्रेंड्स आप एक बाउल ले लें, उसमें आप 4 पीसीस कैरेट के डाल लें। कैरेट के पीसीस, कैरेट जो है उसको कट करके उसके छोटे छोटे पीसीस आप उस बाउल में डाल लें। उस बाउल में आपने उसके बाद आधा टुकड़ा जिंजर यानी अदरक का डालना है। आधा टुकड़ा जिंजर का डालने के बाद आपने फ्रेंड्स उसमें एक एप्पल, उसको आपने पीसीस में कट करके वो भी डाल देना है और एक लेमन आपने इसमें निचोड़ देना है। इस तमाम आपने बाउल को उठाना है और बाउल को आपने फ्रेंड्स एक जग में डाल देना है, जूसर में डाल दें। जूसर में डालने के बाद ब्लेंडर को ऑन करें और इसका एक जूस बना लें। ये फ्रेंड्स वो जूस है जिसको आपने पीना है, डेली बेसिस पर पिएं या हफ्ते में 2 से 3 बार इसका यूज़ करें। फ्रेंड्स, आप देखेंगे कि आपको बहुत ही ज़बरदस्त फ़र्क महसूस होगा। फ्रेंड्स, इसमें जो आपको लेमन है, लेमन विटामिन सी की कमी को पूरा करता है। फ्रेंड्स, बहुत ही ज़बरदस्त ये इंग्रेडिएंट्स हैं जिनको आपने मिक्स करना है और मिक्स करके आपने इस ड्रिंक को पीना है। आप देखेंगे कि फ्रेंड्स आपको वाज़ेह तौर पर फ़र्क महसूस होगा। आपके जो आपका जो फ्रेंड है वो खराटे लेना भी छोड़ देगा और आप आसानी से आराम से सुकून से अपनी नींद भी बसर कर लेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही ज़बरदस्त रेमेडी है ये, इसको ज़रूर इस्तेमाल करके देखें। एंड आपने फ्रेंड्स क्या करना है कि इस रेमेडी को किस टाइम अप्लाई करना है, किस टाइम आपने इसे जूस को पीना है। तो फ्रेंड्स, आपने इस जूस को रात को सोने से तकरीबन 2 घंटे पहले पीना है। 2 से 3 घंटे पहले जब आप इसको पी लेंगे इस ड्रिंक को, तो इस ड्रिंक को पी के आपने 2 घंटे बाद सो जाना है। फिर आप देखेंगे कि आपका जो खराटे हैं वो ख़त्म हो जाएंगे, कम होंगे, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता आपके खराटे ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें एंड हमारे चैनल पैगाम शिफा टिप्स को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।